हेलो, ये रही आपके सामने लैपटॉप हार्ड डिस्क। डिटेक्शन इश्यू हो रहा है, तो हम लोग इसे कैसे रिपेयर करेंगे। ये रहा इसका कार्ड, पीसीबी क्लीनर यूज़ करेंगे और एक चिप पर पूरा फिर से घुमा देंगे और इसी तरह क्लीनिंग करेंगे। डिटेक्शन हो रहा है और एक थोड़ी देर में क्लीनिंग के बाद और ये रहा इसका सॉकेट। यहाँ पर भी आपको क्लीनिंग यूज़ करना है कि डिटेक्शन होने में हेल्प हो जाए आपकी। इसी तरह हम हार्ड डिस्क को क्लीन करेंगे हर चिप्स जगह पर। कहीं भी जगह इसका शॉर्टिंग का इश्यू हो, डस्ट हो, तो उसे क्लीन करके सकते हैं। इसी तरह देखिए हम लैपटॉप की 500 GB हार्ड डिस्क। चलो, हम इसे अब पूरी तरह क्लीन हो चुका है। अब इसका कार्ड हम ऐसे बिठाएंगे, ऐसे इसका कार्ड बिठेगा। स्क्रू अच्छी तरह देख लें, हो गया, फिट गया। अब स्क्रू अटैचमेंट करेंगे, ठीक है। तो फिर स्क्रू फिट इसी तरह